हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अली वेटनरी विजडम। दोस्तों, साउंड प्रॉब्लम पोल्ट्री के अंदर एक बहुत मेजर इशू है और काफ़ी सारे फार्मर्स इससे परेशान रहते हैं। बहुत तरह तरह की दवाइयाँ इस्तेमाल की जाती हैं, स्प्रे इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा इसमें रिलीफ देखने को नहीं मिलता है। तो इस मेजर प्रॉब्लम ये होती क्यों है और इसमें क्या क्या दिक्कतें रहती हैं, वो हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। बेसिकली जो पोल्ट्री से रिलेटेड है, जैसे ब्रॉयलर्स हैं या देसी चिकन्स हैं या फिर लेयर बर्ड्स हैं, ब्रीडर्स हैं, तो इनमें क्या देखने को मिलता है वो हम इस वीडियो में देखने की कोशिश करेंगे। मैंने बहुत आसान तरीके से इसे समझाने की कोशिश की है, हालांकि कॉम्प्लेक्स एक फिनोमेना है। और एक बात इसमें ये इम्पोर्टेंट है कि आपको ये बुक में नहीं देखने को मिलेगा, किसी भी स्टैंडर्ड बुक में पोल्ट्री की ये फिजियोलॉजी आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो जब ये फिजियोलॉजी समझी जाती है कि साउंड किस तरीके से बर्ड में जो साउंड की प्रॉब्लम है, जो खरखराहट है, छिक छिक की प्रॉब्लम है, छींक आती है, स्नीजिंग होती है, कफिंग होती है, तो उसे कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। और जब वो एक्सप्लेन हो जाती है, हम समझ जाते हैं कि इसकी जड़ क्या है, रूट कॉज क्या है इसका, तो उसके बाद फिर उसका इलाज करना भी आसान हो जाता है, मतलब फ्लॉक के अंदर। तो आइए शुरू करते हैं कि ये होता क्या है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें समझने की ज़रूरत होती है कि जो बर्ड है हमारी, उसका रेस्पिरेटरी सिस्टम कैसा है। रेस्पिरेटरी सिस्टम हम जानते हैं कि जो सांस लेने का तंत्र होता है, सांस लेने का सिस्टम होता है, उसे हम रेस्पिरेटरी सिस्टम कहते हैं। तो मुर्गी के अंदर और ह्यूमन के अंदर यहाँ पर एक कंपैरिजन किया गया है। इसके अंदर अगर आप देखें तो मुर्गी के अंदर ये इसकी बाहर से ये नाक है जहाँ से ये एयर को मतलब लेती है। तो ये ट्रैकिया के अंदर होता हुआ यहाँ से ये ट्रैकिया है, ये वाला पार्ट, और ये इसके लंग्स हैं। तो लेकिन इसके अंदर क्या होता है, बर्ड्स के अंदर लंग्स और ट्रैकिया के साथ साथ जिसे विंड पाइप भी कहते हैं। विंड पाइप का मतलब है जिससे हवा अंदर जाती है। तो विंड पाइप और लंग्स के साथ साथ कुछ और स्ट्रक्चर भी होते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम में, जैसे ये यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं और ये है, और बाकी ये स्ट्रक्चर क्या होते हैं, कुछ गुब्बारे जैसे स्ट्रक्चर्स होते हैं और इन्हें एयर सैक्स कहा जाता है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि ये एयर सैक्स कहलाते हैं। तो जिस जगह पर होते हैं ये बॉडी के अंदर, उस हिसाब से इनका नाम रख दिया जाता है। जैसे ये सर्वाइकल एयर सैक है, क्लेविकुलर एयर सैक है, लेफ़्ट एब्डोमिनल, लेफ़्ट क्रेनियल थोरेसिक एयर सैक। तो इसके बेसिस पे इनके नाम रख दिए जाते हैं। ह्यूमन में क्या होता है, ट्रैकिया वैसे ही होता है और इसके साथ साथ लंग होते हैं, लेकिन इसमें एयर सैक्स नहीं होते हैं। तो एयर सैक्स नहीं होते हैं तो इसकी मतलब जो इसका कंपनसेटरी मैकेनिज्म होता है ह्यूमंस के अंदर या मैमल्स के अंदर, तो हमारे जो लंग्स होते हैं वो एक्सपेंड कर सकते हैं, लेकिन मुर्गी के लंग एक्सपेंड नहीं कर सकते। जब उनमें हवा जाएगी तो वो बढ़ते नहीं हैं। तो इस वजह से जब बढ़ते नहीं हैं तो एयर को तो कुछ ना कुछ एक जगह चाहिए ना,
तो वो जगह उसके लिए एयर सैक्स प्रोवाइड करते हैं। तो ये एक सिंपल एनाटमी है चिकन के अंदर या मुर्गी के अंदर किस तरीके से उसका रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है। तो इस वजह से भी मुर्गी जो है वो एक्सपोज रहती है, क्योंकि जो मुर्गी का एक और भी कंपैरिजन ये होता है कि जो ह्यूमन का ट्रैकिया होता है ये मतलब कोलैप्सिबल होता है, ये मतलब एक्सपेंड भी कर सकता है और ये डाउन भी हो जाता है, जिसकी वजह से हमें खांसी आती है। लेकिन मुर्गी में खांसी जैसा कोई मतलब वो नहीं होता है, रिस्पॉन्स नहीं प्रोड्यूस होता है, क्योंकि इनका नॉन कोलैप्सिबल टाइप का ट्रैकिया होता है, ये कम ज़्यादा नहीं हो सकता। लेकिन अगर ह्यूमन से मैमल से कंपेयर करें तो इसका साइज़ काफ़ी बड़ा होता है, मतलब प्रोपोर्शनेटली ये काफ़ी बड़ा रहता है अगर रेशो को कंपेयर करें। तो इस वजह से जैसे ये मुर्गी का ट्रैकिया है या विंड पाइप है, तो इसके मुकाबले ह्यूमन का वो छोटा होगा, या गाय भैंस है, कुत्ता बिल्ली है, उसका वो छोटा रहता है डायमीटर, मुर्गी का ये काफ़ी बड़ा रहता है। तो ये कुछ रीज़न्स होते हैं, मतलब ये कुछ फैक्टर्स हैं जिसके हिसाब से हम ये देख सकते हैं कि मुर्गी का जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो किस तरीके से अलग होता है। बेसिकली ये बर्ड्स का रेस्पिरेटरी सिस्टम है। तो जैसा कि हमने देखा कि ह्यूमन के जो लंग्स होते हैं वो सिंपल होता है कि एयर जाती है यहाँ से और वो लंग्स के अंदर जाएगी और फिर यहीं से ये वापस आ जाती है, तो फिर बाहर निकल जाती है। लेकिन चिकन के अंदर क्या होता है कि यहाँ से एयर जाएगी अंदर, तो कुछ तो ये लंग्स में जाती है और कुछ ये एयर सैक्स में चली जाती है। अभी हम देखेंगे किस तरीके से होता है, और एयर सैक्स से ये दोबारा इसके अंदर जाती है। तो लंग्स के अंदर, मुर्गी के लंग्स के अंदर हमेशा फ्रेश एयर का एक बहाव रहता है। तो जो भी इसके अंदर, तो मतलब ये क्या हो गया, डबल सर्कुलेशन हो गया। एक तो पहले एयर जा रही है यहाँ से, फिर वो दूसरे एयर उसमें चली जाती है एयर सैक्स में, और कुछ एयर जाती है पीछे वाले एयर सैक्स में और फिर वहाँ से दोबारा लंग्स में आती है। तो एक तरीके का डबल एक्सपोजर होता है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा हवा एयर सैक्स ले पाते हैं मुर्गी के अंदर। लेकिन ह्यूमन के अंदर ऐसा नहीं होता, एक बार जाएगी और वही हवा फिर वापस आ जाएगी। तो मुर्गी के लंग्स के अंदर हमेशा फ्रेश एयर रहती है, कोई भी खराब मतलब स्टेल एयर नहीं जाती है। तो इस वजह से मुर्गी के लंग्स का एक्सपोजर भी एयर के लिए ज़्यादा होगा। अगर एयर के अंदर कंटेमिनेंट्स या बैक्टीरिया वगैरह ज़्यादा होंगे, इन्फेक्शियस वायरस ज़्यादा होंगे, तो वो भी, उनका भी एक्सपोजर लंग्स के लिए फिर वो ज़्यादा हो जाता है। तो कई तरीके के मतलब इन्फेक्शंस होते हैं जिससे जो रेस्पिरेटरी डिजीज़ करते हैं मुर्गी के अंदर। रेस्पिरेटरी डिजीज़ का मतलब है सांस लेने की जो भी बीमारियां होती हैं, लंग्स को जो इन्फेक्ट करती हैं चीज़ें, वो इन्फेक्शन मुर्गी के अंदर होते हैं। तो वो किस किस से होते हैं, एरोमोनास है, एवी बैक्टीरियम या जिसे हीमोफिलस या इन्फेक्शियस कोराइजा जिससे होता है वो होता है, क्लेमाइडिया है, ई कोलाई है। ई कोलाई एक मेजर फैक्टर है। देखिए ई कोलाई किस तरीके से साउंड की प्रॉब्लम करता है, ये आपको समझना थोड़ा सा यहाँ पर ज़रूरी है। देखिए हम मानते हैं कि जो लीटर होता है ना, लीटर के ऊपर हमारा चिकन ग्रो करता है, तो वो लीटर कई बार काफ़ी सूखा हो जाता है। तो सूखने, और क्या है कि ई कोलाई इसकी इंटेस्टाइन में है, वो उसकी बीट में आ रही है वहाँ पर, ठीक है। तो बीट के अंदर आती रहती है, उसे ही ये खाता रहता है चिकन, वो फिर निकलती रहती है, तो ये साइकिल चलती रहती है। तो ई कोलाई के अंदर कुछ मॉलिक्यूल्स होते हैं जिन्हें एलपीएस कहा जाता है। बेसिकली ये एलपीएस के मॉलिक्यूल ही इम्यून रिस्पॉन्स के लिए रिस्पॉन्सिबल रहते हैं। तो जब ये एलपीएस यहाँ पड़े रहते हैं लीटर के अंदर, तो ये धूल का पार्ट बन जाते हैं। जब मुर्गी इसके ऊपर चलेगी लीटर के ऊपर, तो एक माइन्यूट, बहुत ही माइक्रोस्कोपिक डस्ट के पार्टिकल मतलब हवा में आते रहते हैं, वो इसकी नाक में जाएंगे। तो वो एलपीएस फिर लंग्स में भी पहुंचते रहते हैं और फिर इम्यून रिस्पॉन्स क्रिएट करते हैं। उसकी वजह से वहाँ पे बलगम क्रिएट होता है, म्यूकस क्रिएट होता है, फिर वो साउंड की प्रॉब्लम का एक पार्ट बनता है। तो एलपीएस भी काफ़ी रिस्पॉन्सिबल होता है। उसके बाद माइकोप्लाज्मा है, माइकोप्लाज्मा भी एयर सैक्स के अंदर ग्रो करती है, तो एयर सैक डिजीज़ भी कहते हैं उसे, या सीआरडी की प्रॉब्लम। और ऑर्निथोबैक्टीरियम है, पास्चुरेल्ला प्रोटियस,
ये बहुत तरीके के मतलब इन्फेक्शियस एजेंट्स या माइक्रोब्स होते हैं। इसके अलावा एस्परजिलस है जिससे ब्रूडिंग निमोनिया होता है। तो ब्रूडिंग निमोनिया भी कई बार एक प्रॉब्लम देखने को मिलती है। इसके अलावा इन्फ्लुएंज़ा का वायरस है, इन्फेक्शियस ब्रोंकाइटिस है, रानीखेत है, क्रिप्टोस्पोरियोडिसिस है एंड ट्राइकोमोनास है। तो कई तरीके की बीमारियां से रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होता है। और साउंड की प्रॉब्लम को हम ये नहीं कह सकते हैं ये एक पर्टिकुलर वजह से हो रही है। कई बार डस्ट की वजह से होती है, एलपीएस की वजह से होती है, या माइकोप्लाज्मा और जो एवी बैक्टीरियम है, ये तो एक मेजर कॉज हैं ही दोनों। तो ये सांस लेती कैसे है मुर्गी, ये देख लेते हैं कि यहाँ पर एयर जो है ना वो अंदर जा रही है। अगर आप देखें ये एरो बन रहे हैं, तो ये एयर इस तरीके से अंदर जाती है। तो जो एक बार तो ये लंग्स में जाती है, मतलब इस तरीके से ये ट्रैवल करेगी यहाँ पर, और कुछ एयर जो होती है ना वो इसमें चली जाती है एयर सैक्स के अंदर। आपको इस टाइप के ये एरो दिख रहे हैं, तो ये एयर सैक्स को एक्सपेंड करती है, फुला देती है। ठीक है, यहाँ पे आपको दिख रहा है, तो ये फूल जाते हैं और कुछ एयर साथ साथ ये लंग्स में भी ट्रेवल करती है। तो दोबारा क्या होता है, तो ये तो हो गया वो वाला पार्ट जिसमें इसने एयर को अंदर इनहेल किया, ये इनहेलेशन वाला पार्ट हो गया। इसके बाद क्या होता है कि ये जो एयर सैक्स होते हैं जो फूल जाते हैं, ये फिर संकुचित होते हैं, ये कॉन्ट्रैक्ट होते हैं अंदर की तरफ। तो जब अंदर की तरफ कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो ये फिर एक तरीके का एयर प्रेशर लगाते हैं। तो एयर कहाँ से बाहर जाती है, फिर ये दोबारा लंग्स के अंदर ट्रैवल करती है और इस तरीके से ये बाहर जाती है। थोड़ा सा जो आगे के एयर सैक्स होते हैं वहाँ जाके जमा हो जाती है, फिर दोबारा वहाँ से निकल के ये बाहर चली जाती है। तो इसमें होता क्या है कि दोनों बार लंग्स के अंदर जो है वो फ्रेश एयर जाती है। कोई भी एयर मुर्गी के अंदर स्टेल नहीं होती है, ख़राब नहीं होती है जैसे ह्यूमन के अंदर हो जाती है, क्योंकि वो एक ही लंग है, वहीं पे जाएगी और वहीं से वो डेड एंड है और वहाँ से बाहर आ जाएगी। लेकिन मुर्गी के अंदर फ्रेश एयर, लंग्स के अंदर फ्रेश एयर ही हमेशा रहती है। तो इस वजह से इसके लंग्स जो भी एयर के अंदर कंटेमिनेंट्स हैं, इन्फेक्शियस एजेंट्स हैं, उनके अगेंस्ट भी इसका एक्सपोजर भी उसके अगेंस्ट ज़्यादा रहता है। तो अब यहाँ पर जैसे हमें देखने को मिल रहा है कि किस टाइप से ये रिस्पॉन्स हमें साइन और सिम्टम्स के तौर पे देखने को मिलता है मुर्गियों में, कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बिल्कुल परफेक्ट है। ये वाला जो बर्ड है इसके अंदर कोई सिम्टम नहीं है, लेकिन अगर हम इसे देखेंगे तो इसकी आँख बंद हो रही है और इसका ये वाला पार्ट है ये हमें सूजा हुआ नज़र आ रहा है, मतलब ये फूलने लगता है। तो और आँखें जो हैं वो बंद होने लगती हैं। तो इसी तरीके से जब ये इन्फेक्शन बढ़ता है तो ये वाला एरिया काफ़ी फूलने लगता है। तो यही मैं यहाँ पे आपको मतलब समझाऊंगा कि क्यों होता है ये। आंखें बंद होती हैं सबसे पहले, या यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि ये सूजन देखने को मिल रही है। तो ये सारे इन्फेक्शियस कोराइज़ा या सीआरडी में ऐसा अक्सर हमें देखने को मिलता है। तो ये वाली जो पिक्चर है इसमें अगर आप देखें तो इस पर्टिकुलर एरिया को यहाँ से काटा गया है और अंदर दिखाया गया है। तो अंदर ये जो जगह होती है नाक के ऊपर की, ये खाली रहती है, इसे कहते हैं साइनस। ये साइनसेस होते हैं या कौंचा भी कहते हैं इसे। तो इसके अंदर क्या होता है कि म्यूकस सिक्रीट होता रहता है और वो ट्रैकिया उसके अंदर जाता रहता है, इंटेस्टाइन के अंदर, और इस पर्टिकुलर एरिया को ये साफ़ करता रहता है जो भी बलगम यहाँ से निकलता है। अगर ये बलगम निकलने की जो मतलब रफ्तार है वो तेज़ हो जाती है और ये किसी वजह से ये बलगम गाढ़ा हो जाता है तो ये इस जगह पर जमा होने लगता है। तो यहाँ पर ये निकलने का तो इसका कोई रास्ता होता नहीं है, तो यहाँ पर जमा होने लगता है जिसकी वजह से ये सूजन हमें देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको अलग से ये देखने को मिलेगा कि ये जो जगहें हैं मुर्गी की, ये मतलब ये सर का एक डायग्राम है उसके हेड का, तो उसके अंदर अगर आप देखें तो ये पर्टिकुलर एरिया जो है इसके अंदर ये कुछ खाली जगहें रहती हैं जिन्हें साइनसिस कहा जाता है।
या मिडिल कॉन्चा है, रोस्ट्रल कॉन्चा है, ये इन खाली जगहों को कहते हैं। इसके अंदर बहुत ही माइन्यूट क्वांटिटी का बहुत पतला या थिन एक म्यूकस पानी जैसा निकलता रहता है और वो इसे साफ़ रखता है। तो अगर ये चीज़ साफ़ ना रहे या यहाँ पर डस्ट आ जाए, कोई बैक्टीरिया आ जाए, इन्फेक्शियस एजेंट आ जाए, एस्परजिलस है जैसे ब्रूडिंग निमोनिया वगैरह होता है, तो यहाँ पर ये भरने लगता है, मतलब इसके अंदर म्यूकस भरने लगता है। और वो जैसे जैसे अगर उसे ठीक नहीं करेंगे तो वो गाढ़ा होता चला जाता है वो म्यूकस। तो इस टाइप से ये यहाँ पर जैसे देखने को मिल रहा है, ऐसे जमा हो जाता है। और जब ये कंडीशन आती है ना, तो फिर यहाँ पर कोई एंटीबायोटिक या कोई भी दवाई काम नहीं करती है, वो कर ही नहीं सकती है, क्योंकि यहाँ पर तो अब ये जमा हो गया है और इसके अंदर बैक्टीरिया ट्रैप हो गए हैं। तो यहाँ पर एंटीबायोटिक पहुँचेगी ही नहीं। जब पहुँचेगी नहीं तो फिर वो काम कैसे करेगी। तो यही कंडीशन होती है कि वो लंग्स के अंदर भी पहुँच जाता है फिर इन्फेक्शन। तो लंग्स हमें ऐसे देखने को मिलते हैं, अक्सर आपको देखने को मिलता होगा इस टाइप का लंग जब आप मोर्टलिटी देखते होंगे। तो बिल्कुल काले जैसे या बिल्कुल मैरून रंग के लंग्स उसमें नज़र आते हैं। तो ये यहाँ पर भी दिया गया है, ये खाली जगह होती है। तो ये इसकी हेल्थ बहुत इम्पॉर्टेंट है अगर हमें रेस्पिरेटरी टाइप के प्रॉब्लम से बचना है। क्योंकि होता क्या है कि एक बार अगर ये शुरू हो गई है किसी भी वजह से, तो वो बढ़ती चली जाती है। और कोई एंटीबायोटिक आप कितनी भी अच्छी से अच्छी एंटीबायोटिक एजिथ्रोमाइसिन लगाएं, टाइलोसिन लगाएं, लेकिन वो आपकी साउंड की प्रॉब्लम को डाउन नहीं करती। और साउंड की प्रॉब्लम क्या है, वो आगे चल के CRD बन जाती है। और CRD फिर ई कोलाई के साथ मिलके बहुत बम्पर मोर्टेलिटी करती है, जिसे रोकना बिल्कुल नामुमकिन सा हो जाता है। तो अगर शुरुआत में ही इसे हम हैंडल कर लें, ये जो बलगम बनने की जो प्रक्रिया है इसे डाउन कर दें किसी तरीके से, तो उसे हम देख सकते हैं, मतलब उसे इस पर्टिकुलर कंडीशन को फिर हम रोक सकते हैं जो यहाँ पर बताई जा रही है। तो ये भी एक पोस्टमार्टम पिक है। तो इसमें क्या होता है, जब इन्फेक्शन काफ़ी बढ़ जाता है तो आपको यहाँ पर दिख रहा है कि ये झाग जैसे अंदर देखने को मिल रहे हैं। तो बेसिकली ये क्या है, ये एयर सैक डिजीज़ है। और एयर सैक डिजीज़ ही वो साउंड प्रॉब्लम का एक सीक्वल ही होता है। जब साउंड प्रॉब्लम होती है तो वो किस में मतलब लास्ट में पहुंचती है, साउंड प्रॉब्लम का सीक्वल ही होता है एयर सैक डिजीज़। एयर सैक डिजीज़ को हम एक माइकोप्लाज्मा भी कहते हैं कि माइकोप्लाज्मा का इन्फेक्शन हो गया है। तो माइकोप्लाज्मा अकेली नहीं होती है, इसके साथ साथ ई कोलाई भी होती है और IB का वायरस भी ये क्रिएट करता है। तो कई सारे इन्फेक्शन मिल के ये काम करते हैं। और फिर तो पता लगाना कि कौन सा इन्फेक्शन है ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं होता है। हमारा तो मकसद ये होता है कि मोर्टलिटी कंट्रोल हो जाए, और मोर्टलिटी अगर कंट्रोल हो रही है तो हम इकोनॉमिक लॉसेस को रोक सकते हैं। क्योंकि माइकोप्लाज्मा का इन्फेक्शन ज़्यादा मोर्टलिटी कॉज नहीं करता है, लेकिन उसकी जो FCR होता है वो बहुत बढ़ा देता है। और FCR ग्रोथ नहीं होती है, और साउंड वाली जो प्रॉब्लम है वो परसिस्टिंग होती है, चलती रहती है, ग्रोथ नहीं होगी तो वैसे इकोनॉमिक लॉसेस होंगे। लेकिन अगर साथ में ई कोलाई और IB आ जाते हैं तो ये वाली कंडीशन देखने को मिलती है। जैसे यहाँ पर ये है, लीवर के ऊपर एकदम एक इन्फ्लेमेटरी लेयर चढ़ जाती है, एक पेरी हेपेटाइटिस कहते हैं जिसे। यहाँ पर आपको हार्ट के ऊपर ये देखने को मिल रहा है, बिल्कुल एकदम रबड़ी जैसी इसके ऊपर जम जाती है। ऐसी कंडीशन में फिर मोर्टलिटी बहुत ज़बरदस्त होती है। यहाँ पर भी आप एयर सैक्स में देख सकते हैं कैसे झाग देखने को मिल रहे हैं। तो ये कंडीशन फिर बढ़ती चली जाती है और इसे कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है। मतलब डेली मोर्टलिटी आपको देखने को मिलेंगी, 50-50, 100-100 तक पहुंच जाती है मोर्टलिटी। तो होता क्या है बेसिकली, शुरुआत कैसे होती है वो देख लेते हैं और इसे हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। अगर हम साउंड की प्रॉब्लम को कंट्रोल कर लें, या जो म्यूकस बनने की प्रक्रिया है उसे अगर कंट्रोल कर लें, तो हम इन्फेक्शन को पनपने से काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं और एक रास्ता बना सकते हैं एंटीबायोटिक्स के लिए। जैसे मैंने बताया कि अगर साउंड प्रॉब्लम शुरू हुई और एंटीबायोटिक आपने लगाई, तो एंटीबायोटिक अक्सर काम नहीं करती है साउंड में।
ठीक है, और कभी कभी तो मोर्टलिटी बढ़ा भी देती है। तो वो एंटीबायोटिक कैसे काम करे वो भी इस, अगर हम इस चीज़ को समझ लेते हैं तो उसमें भी हमें एक मतलब हेल्प मिलती है उसे कंट्रोल करने में। तो ये मुर्गी का, जैसे मैंने बताया आपको, ये इसका रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है। तो इसकी जो एपिथीलियम होती है, जो अंदर का अगर हम ट्रैकिया देखें तो ट्रैकिया के अंदर ये जो विंड पाइप है, यहाँ से एयर जा रही है, यहाँ पे छोटी छोटी सेल्स रहती हैं और उन सेल्स पे कुछ बाल नुमा स्ट्रक्चर्स रहते हैं इस टाइप से। तो ये यहाँ पर हमें दिख रहा है। तो इन्हें कहते हैं सीलिया। सीलिया की हेल्थ बहुत इम्पॉर्टेंट होती है। इनका काम क्या होता है ये हम आगे देखते हैं। तो ये ट्रैकिया की सेल्स हैं, एपिथीलियम लेयर है, एपिथीलियल है, और इसके ऊपर ये सीलिया है। सीलिया ये बालनुमा स्ट्रक्चर है, और उसके ऊपर ये म्यूकस है। जो बलगम की मैं बात कर रहा था ना, तो ये बलगम कई तरीके का होता है। एक तो थिन होता है, वो तो नॉर्मल है, वो हमेशा प्रेजेंट रहता है और उसे रहना भी चाहिए, इसका यही काम होता है। तो पानी जैसा होता है ये अक्सर, लेकिन अगर इन्फेक्शन आ जाता है, कुछ हो जाता है, तो ये थोड़ा थिक होने लगता है। तो थिक नहीं होना चाहिए और ये थिन ही रहना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो ये एक डायग्राम दिया गया है। ये वो वाली सेल्स हैं, एपिथीलियम सेल, जैसा मैंने बताया, और ये छोटे बाल नुमा स्ट्रक्चर आपको दिख रहे हैं। तो ये क्या है, ये सीलिया है। सीलिया की हेल्थ बहुत ज़रूरी है। तो जो चूज़े होते हैं उन्हें आपने मान लीजिए ऐसे एनवायरनमेंट में रखा जहाँ पे वेंटिलेशन कम है, डस्ट है, सूखा है बहुत ज़्यादा एनवायरनमेंट, और धूल उड़ रही है, या इकोलाई है, मान लो पेपर आपने नहीं बिछाया, डायरेक्टली लीटर पे ही रख दिया है, तो उसके अंदर इकोलाई और एलपीएस हैं। तो वो क्या करते हैं, आके सीलिया को तोड़ने लगते हैं। अगर शुरुआत में ही आपका सीलिया टूट जाता है चूज़े का, तो वो शुरू वाली जो प्रॉब्लम शुरू होती है, मतलब साउंड की, खरखराहट की या खड़खड़ वाली जो प्रॉब्लम आती है, वो फिर एंड तक चलती है, वो आपके फ्लॉक में कभी जाएगी नहीं। तो शुरुआत के वेंटिलेशन का बहुत बड़ा इफ़ेक्ट पड़ता है, उसमें कोई भी दवाई काम नहीं करती है। तो ये खैर एपिथेलियम सेल है, इसके ऊपर ये सीलियाँ हैं, और ये गॉबलेट सेल है जो बलगम बनाती रहती है, और ये बलगम यहाँ से निकलता रहता है, और इसकी लेयर एक सीलिया के ऊपर यहाँ पर जैसा दिख रहा है आपको, ये बनी रहती है। तो सीलिया क्या करते हैं, ये एक तरीके से लहराते रहते हैं, मतलब जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा है छोटे छोटे सीलिया हैं, ये लहराते रहते हैं, और ये कोई भी बैक्टीरिया अपने ऊपर चिपकने नहीं देते हैं, मतलब रेस्पिरेटरी सिस्टम के ऊपर डस्ट वगैरह को या किसी चीज़ को चिपकने नहीं देते अपने ऊपर। तो कई बार क्या होता है कि जो डस्ट वगैरह होती है या वायरस हैं या और भी चीज़ें हैं, वो अंदर इसके चिपक जाती हैं। अगर इन सीलिया की हेल्थ ठीक नहीं है तो वो और अंदर जाने लगती हैं, मतलब जो सिस्टम होता है मुर्गी का, तो अंदर जब जाती हैं तो बॉडी को ये लगता है कि डस्ट आ रही है या पार्टिकल्स आ रहे हैं, तो वो और ज़्यादा म्यूकस उसमें बनाने की कोशिश करती है। मतलब इन सेल्स को सिग्नल मिलता है और ये ज़्यादा से ज़्यादा म्यूकस इसमें बनाने लगते हैं। तो ज़्यादा म्यूकस निकलने लगता है, तो आप देख सकते हैं कि म्यूकस की जो लेयर है वो बढ़ने लगती है और थिक होने लगती है। जो पहले थिन होनी चाहिए थी वो थिक होने लगती है। तो जो बैक्टीरिया हैं या और सेल्स हैं वो यहाँ पर आके फिर चिपकने लगते हैं। तो इन्फेक्शियस कोराइज़ा का जैसे बैक्टीरिया है जिसकी वजह से मुंह सूज जाता है, जैसे हमने अभी देखा था, वो क्या करता है, वो नॉन इन्वेसिव टाइप का बैक्टीरिया होता है और वो आके सीलिया की जड़ में चिपक जाता है। मतलब उसके कुछ ऐसे वो होते हैं, रिसेप्टर्स होते हैं कि वो सीलिया की जड़ में चिपक जाते हैं और लगातार इसे स्टिमुलेट करते रहते हैं गॉबलेट सेल को, कि ये यहाँ से म्यूकस बनाती रहे और ये यहाँ पे निकालती रहे, और ये म्यूकस की लेयर बढ़ती चली जाती है यहाँ पर। ठीक है, तो अब क्या है कि आपने एंटीबायोटिक लगाई, ये ब्लड वेसल्स है मान लीजिए, लेकिन ये म्यूकस की एक लेयर है जिसके अंदर बैक्टीरिया ट्रैप्ड है। अब यहाँ पर एंटीबायोटिक पहुँचेगी ही नहीं, क्योंकि आपकी जो एंटीबायोटिक है वो तो ब्लड में ही रहेगी ना, और जहाँ जहाँ ब्लड जाएगा वहाँ वहाँ काम करेगी। लेकिन बैक्टीरिया जो इन्फेक्शन कर रहा है वो ब्लड में है ही नहीं, वो तो म्यूकस के अंदर है, ट्रैप्ड है वहाँ पर। तो अब जब तक ये म्यूकस को नहीं हटाया जाएगा, इसे थिन नहीं किया जाएगा,
या यहाँ पर एंटीबायोटिक के पेनिट्रेशन की जगह नहीं बनाई जाएगी कि एंटीबायोटिक यहाँ तक पहुँचे, तो वो काम ही नहीं करेगी एंटीबायोटिक, तो साउंड की प्रॉब्लम आपकी ज्यों की त्यों रहेगी। तो आपको पहले ये मतलब करना पड़ता है कि इस म्यूकस की लेयर को पहले थिन किया जाता है, तो फिर ये एंटीबायोटिक, तो ब्रोमोहेक्सिन वगैरह इसी वजह से डाली जाती है कि वो म्यूकस को थिन करके मतलब एंटीबायोटिक के पेनिट्रेशन की एक राह बनाए। लेकिन ब्रोमोहेक्सिन काम नहीं करती है एंटीबायोटिक के साथ। अब वो क्यों नहीं करती है ये पता हमें नहीं है अभी तक। खैर, ये म्यूकस बढ़ने लगता है, बहुत ज़्यादा बढ़ता है, और सीलिया को एक तरीके से, तो जब गाढ़ा होगा, जब तक पानी जैसा था तो सीलिया उसमें मूव कर रहे थे आगे पीछे, लेकिन जैसे जैसे ये पानी मतलब ये गाढ़ा गाढ़ा होने लगा है, मतलब इसकी कंसिस्टेंसी गाढ़ी होने लगती है, तो वो सीलिया के फंक्शन को भी रोकती है, उसे वैसे मूव नहीं करने देती है जैसे उसे करना चाहिए। तो वो वेव लाइक जो उसका मूवमेंट होता है वो डाउन हो जाता है, कम हो जाता है, और बैक्टीरिया ऊपर बैठने लगते हैं और म्यूकस और ज़्यादा सिक्रीट होने लगता है। तो इससे होता क्या है कि नॉर्मल जो जगह होती है एयर जाने की वो तो बड़ी होती है, मतलब अगर नॉर्मल है वहाँ से थोड़ा थोड़ा म्यूकस सिक्रीट हो रहा है और वो सीलिया भी अपना काम प्रॉपर कर रहे हैं। लेकिन अगर ये ज़्यादा सिक्रीट होने लगे, कोई इन्फेक्शियस एजेंट आए, तो एयर जाने का जो रास्ता है वो कम हो जाता है, क्योंकि वहाँ पर सारा का सारा बलगम भर गया है। तो जब एयर ऐसी उसमें जाती है, मतलब नैरो एक एरिया में से, कम जगह में से जब पास होती है और बलगम जैसा वहाँ पर जमा रहता है, म्यूकस जमा रहता है, तो उसके ऊपर से जब वो गुज़रती है तो वो खरखराहट की साउंड प्रोड्यूस करती है, या जिसे हम खरखर कहते हैं, तो वो वाली साउंड प्रोड्यूस होती है। तो इसमें छींक देखने को मिलती है कि बर्ड छींकता रहता है, और नेज़ल डिस्चार्ज भी देखने को मिलता है उसका, और ये हमेशा नहीं होता है, शुरुआत में ही दिखेगा आपको नेज़ल डिस्चार्ज, मतलब उसकी नाक से कुछ द्रव सा बहता हुआ आपको नज़र आता है। वाटरी आइज़ हो जाती हैं, आँख से भी पानी आता है, आंखें बंद हो जाती हैं, बबल्स होते हैं आँखों के अंदर से जो आंसू निकलते हैं, गर्गलिंग मतलब साउंड की प्रॉब्लम, वो खरखराहट की प्रॉब्लम होती है, और बर्ड जो है वो अपना जो हेड है वो झटकता रहता है, मतलब ऐसा लगेगा कि जैसे उसमें कुछ किसी चीज़ को वो साफ़ कर रहा है, और सांस लेने में दिक्कत होती है, मुंह खोल के सांस लेता है, और कई बार क्या होता है ना, डायरिया हो जाता है, क्योंकि जो म्यूकस होता है ना, तो इसका क्या काम होता है, ये यहाँ से निकलेगा और ये वापस इंटेस्टाइन के ज़रिए से चला जाता है। तो बहुत ज़्यादा म्यूकस अगर इंटेस्टाइन में पहुँच जाएगा तो वो डायरिया करेगा, एग प्रोडक्शन या जो भी एफसीआर वगैरह है उसका उस पर इफ़ेक्ट देखने को मिलता है। तो अब इसमें क्या कर सकते हैं हम, तो इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट बात होती है वो यही होती है कि हम इस म्यूकस को, जो हमने अभी देखा है कि ट्रैकिया के अंदर जो म्यूकस बन रहा है और उसकी लेयर बढ़ती चली जाती है, उसे हम किस तरीके से डाउन कर सकते हैं। अगर उसे डाउन कर देंगे तो हम ये साउंड की प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर लेते हैं, और जो बनने वाली सीआरडी होती है उसे भी डाउन कर सकते हैं। तो इसके लिए रेस्पोज एक प्रोडक्ट है, मैंने ही डिज़ाइन किया है इसे, और ये काफ़ी अच्छा इसमें काम करता है, क्योंकि ये म्यूकस को एक तरीके से थिन कर देता है। जो वाटरी टाइप का म्यूकस होना चाहिए, जो थिक हो जाता है, जो बलगम बन जाता है, गाढ़ा हो जाता है, उसे डाउन कर देता है। तो जब ये बलगम के प्रोसेस को एक तरीके से उसे थिन करेगा, तो वहाँ पर ये जो भी स्ट्रक्चर्स अभी हमने देखे हैं, जैसे ट्रैकिया है उसके अंदर की जो स्पेस है उसे बढ़ा देता है। तो जब बढ़ा देता है तो हवा का एक तरीके से फ्लो भी बढ़ जाता है। तो इसे यूज़, क्योंकि इसके ना अभी मतलब काफ़ी टाइम से इसे बना रहे हैं, लगभग 6 या 8 महीने से। तो प्रोडक्ट हालांकि नया है, लेकिन इसका जो रिस्पॉन्स है वो बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है इसके बारे में, क्योंकि ना प्रॉब्लम बता दें और सॉल्यूशन ना बताएं तो उसका कोई ज़्यादा मतलब बेनिफिट नहीं होता है। तो सॉल्यूशन इसी वजह से यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में ऑनलाइन इसका लिंक दिया गया है मंगाने का, अगर किसी को चाहिए।
तो शुरुआत में ही जब भी आप ये देखें प्रॉब्लम कि ये बढ़ रही है, तो इसे 2-4 दिन इस्तेमाल कर लें प्रोडक्ट को, तो ये आपको काफ़ी बेनिफिट दे सकता है। जब भी साउंड की प्रॉब्लम आए, एक टिप ये है, तो एसिडिफायर यूज़ ना करें। सिरका वगैरह या फिर और इस टाइप का कोई भी एसिड जैसी चीज़ जो खट्टी हो, वो इस्तेमाल ना करें, वो सीआरडी की प्रॉब्लम को और बढ़ा देती है। तो अभी के लिए यही है, और फिर देखेंगे किसी और प्रॉब्लम को किसी और वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक यू।